Hello students, in today's lecture of the amalgamation we are doing the practical number 20. Annu Limited and Binu Limited were amalgamated on 1/4/2012. A new company, Meet Limited, was formed to take over the business of the both the companies. The balance sheet of the Annu Limited and Binu Limited as on 31st March 2012 are given as under. The liability and the asset of the Annu and Binu Limited is given. Let's see the terms of the amalgamation. Other information, first point, 10% debenture of the Annu Limited and Binu Limited discharged by the Meet Limited issuing the such number of shares. 15% debenture of the 100 each, so they maintain the same amount of the interest. So again, the same point is in this sum also, that there is no change in the amount of the interest. Then second, preference share of the both the company share issued equivalent number of the 14% share of the Meet Limited at the price of 140, that face value is 100. Then equity share, the Meet Limited will issue one equity share for the two equity share of the Annu Limited and the two equity share of the five equity share of the Binu Limited. The shares are to be issued at 30 rupees, whose face value is 10 rupees. Investment allowance is reserved to be maintained 3 more years. You have to prepare a balance sheet of the Meet Limited as on 1st April 2012 in the nature of merger and in nature of the purchase, right? So let's get started. We are starting with the practical number 20's calculation. First we will do in the nature of merger. तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इन द नेचर ऑफ मर्जेस, परचेज कंसिडरेशन स्टार्ट करेंगे और एक्चुअल डिफरेंस फाइंड करेंगे, और डिफरेंस में से वो जो भी डिफरेंस की अमाउंट आएगी वो हम जनरल रिजर्व या तो पीएनएल में ट्रांसफर करेंगे, राइट? सो लेट्स स्टार्ट द कैलकुलेशन ऑफ द फर्स्ट इक्विटी शेयर एंड प्रेफरेंस शेयर, राइट? फर्स्ट वी आर टॉकिंग अबाउट द अन्नू लिमिटेड. Let's start with the Annu Limited first equity share. What is the term of the equity share is given? That is one equity share for the every two equity shareholders of the Annu Limited. जिसके पास दो equity share होंगे Annu Limited के, उसको एक share मिलेगा Meet Limited का. So number of the shares of the Annu Limited of the equity share is 64,000. So 64,000 पे कितने मिलेंगे, कितने इश्यू होंगे? ऑब्वियसली 32,000 एट रुपीज 30 रुपीज. आउट ऑफ दैट फेस वैल्यू इज 10, सो फेस वैल्यू इज 10, रिमेनिंग 20 रुपीज इज अ प्रीमियम, राइट? सो टोटल अमाउंट 32,000 इंटू 10, दैट इज 3,20,000, and 32,000 into 20, that is 6,40,000. Total is 9,60,000. 9,60,000, this is the equity share. Then preference share, total of the preference share, what is the ratio of the preference share is given? Preference share, both the company issue a equivalent number of the 14% of the share and the price is a 140. So same amount ki sirf percentage change ho rahe hain. So total number of share 2,40,000 divided by 100, that is 2,400. Face value is 100 and 40 rupees is a premium price, right? So amount will come 2,40,000 and 2,400 into 40, 96,000. Total amount came 3,36,000. Total share capital 9,60,000 plus 3,36,000, 12,96,000.
that is purchase price, right? Now we have to find out the difference. So difference amount is actual mein kitni balance hai, 6,40,000 plus 2,40,000, 8,80,000. Equity share plus preference share, total share capital is 8,80,000. So 12,96,000 minus 8,86,000. So डिफरेंस की वैल्यू है 4,16,000. वो हम कहाँ पे लेके जाएंगे, जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर देंगे, राइट? और ये क्या है, एक्चुअल में जितनी भी है उससे ज्यादा हम शेयर कैपिटल उसे दे रहे हैं, राइट? तो इज इज अ काइंड ऑफ द लॉस बेयर बाय द न्यू कंपनी दैट इज मीट लिमिटेड. नाउ अनु का हो गया, अब बीनू का कर लेते हैं कैलकुलेशन. अनु का डिफरेंस आया 4,16,000. अब बीनू का कैलकुलेशन कर लेते हैं. बीनू की सबसे पहले इक्विटी शेयर रेशियो है, जिसके पास 5 इक्विटी शेयर है उसे 2 इक्विटी शेयर मिलेंगे. तो एक्चुअल में कितने हैं, 60,000. सो टोटल 60,000 इंटू 2 डिवाइड बाय 5, इट विल कम 24,000. सो 24,000 इंटू 10, फेस वैल्यू रुपीज 10 है और 24,000 इंटू 20 रुपीज है जो प्रीमियम है. टोटल इज 7,20,000. देन प्रेफरेंस शेयर, प्रेफरेंस शेयर है 1600 इंटू 100 एंड 1600 इंटू 40. टोटल 1,60,000 प्लस 64,000 दैट इज 2,24,000. टोटल परचेज प्राइस इज इक्वल्स टू 720 प्लस 2,24,000, 9,44,000. 9,44,000 डिफरेंस फाइंड कर लेते हैं. एक्चुअल में 6,00,000 प्लस 1,60,000 दैट इज 7,60,000 बैलेंस थी शेयर कैपिटल की, उसके बदले में हमने 9,44,000 की हमने क्या दी, कैपिटल दी. तो हमें कितना नुकसान होगा, 1,84,000. डिफरेंस अमाउंट इज 1,84,000. हियर डिफरेंस अमाउंट इज 4,16,000 एंड हियर द डिफरेंस अमाउंट इज 1,84,000, राइट? Now we have to make the balance sheet of the Meet Limited in the nature of merger. अब हम balance sheet बनाते हैं as per merger, right? So merger से liabilities, amount, asset, amount. So merger में asset का तो सिर्फ total ही लिखना होता है, दोनों company का asset का total हम लिख देंगे असेट साइड पे. सबसे पहले आएगी फिक्स्ड असेट्स ऑफ रुपीज 12,40,000, देन इन्वेस्टमेंट ऑफ रुपीज 1,60,000, देन स्टॉक 4,80,000, देन डेब्टर्स 4,40,000, then bills receivables 80,000, then bank balance. ₹4,00,000. Asset side तो हमने लिख लिया, अब आएगी liability बारी. उसमें सबसे पहले equity share
इक्विटी शेयर हमने ऑलरेडी इश्यू कर लिए हैं, कैलकुलेशन कर लिए हैं, 3,20,000 ऑफ द अनु लिमिटेड एंड बीनू लिमिटेड के 2,40,000. सो 3,20,000 प्लस 2,40,000 दैट इज 5,60,000. देन प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, वो भी हमने कैलकुलेट कर लिए हैं, 2,40,000 फॉर द अनु लिमिटेड एंड बीनू लिमिटेड के 1,60,000. तो टोटल आए 4 लाख रुपीस. प्रेफरेंस शेयर इक्विटी शेयर हो गए. अब सिक्योरिटी प्रीमियम, सिक्योरिटी प्रीमियम की अमाउंट ईच पॉइंट पे है. सो 6,40,000 प्लस 96,000, देन 4,80,000 एंड 64,000. सो सिक्योरिटी प्रीमियम विल कम 12,80,000, राइट? दिस इज द सिक्योरिटी प्रीमियम. देन रिजोल्यूशन रिजर्व्स, रिवैल्यूएशन रिजर्व, टोटल ऑफ द बोथ द कंपनी 2 लाख रुपीज. देन जनरल रिजर्व, यहाँ पे जनरल रिजर्व को हमें ध्यान में रखना पड़ेगा और पीएनएल को भी समझना पड़ेगा. तो जनरल रिजर्व एंड पीएनएल को हम बाद में कैलकुलेट करते हैं, बाकी की अमाउंट एज इट इज लिख लेते हैं. इन्वेस्टमेंट रिजर्व, इन्वेस्टमेंट अलाउंस इज रिजर्व और 2-3 सालों के लिए मेंटेन करना है, तो इन्वेस्टमेंट रिजर्व भी हम ऐसे ही लिख देंगे. 40,000 प्लस 40,000 इट इज 80,000. देन डिबेंचर्स, डिबेंचर्स की क्या है, इंटरेस्ट की अमाउंट चेंज नहीं होनी चाहिए. तो बीनू लिमिटेड का पहले कैलकुलेट करते हैं, सॉरी अनु लिमिटेड का कैलकुलेट करते हैं. 48,000 शेयर्स है, 48,000 डिबेंचर्स है, 10% इंटरेस्ट है, यानी कि 4,800 इंटरेस्ट है. सो इंटरेस्ट की अमाउंट क्या है, 14%. सो 14% पे 4,800 है, तो 100% पे कितना होगा, 15% है. थर्टी टू थाउजेंड है. एक्चुअल के डिबेंचर्स कितने थे, 48,000 के, राइट? और ये यहाँ पे क्या आ गया, 32, यानी कि लायबिलिटी कम हो गई. कम हो गई, कितनी कम हो गई, 16,000 रुपीस कम हो गई. तो ये हम पीएनएल में प्लस करेंगे, क्या करेंगे, पीएनएल में प्लस करेंगे, राइट? सिमिलरली ये अनु लिमिटेड का था, हम ऐसे ही बीनू लिमिटेड का करेंगे. बीनू लिमिटेड के 15% पे से अगर अमाउंट होगी 24,000, तो 100% पे कितनी आएगी, 16,000. तो न्यू डिबेंचर्स कितने हैं, 32,000 एंड 16,000. एक्चुअल में 24,000 था, डिफरेंस कितना आया, 8,000. ये हम कहाँ पे लेके जाएंगे, पीएनएल में प्लस, क्योंकि कंपनी की लायबिलिटी कम हो गई. कंपनी की लायबिलिटी क्या हो गई, कम हो गई, इसलिए बेनिफिट हुआ जो हम पीएनएल में लेके जाएंगे. समझ में आया सभी को? ऐसे ही हम ऐसे ही सिर्फ ऐसे नहीं लेके जा सकते, रीजन के साथ लेके जाना पड़ता है कि बेनिफिट हुआ कि क्योंकि लायबिलिटी कम हो गई. सो टोटल कितना डिबेंचर्स आया, 32,000 प्लस 16,000, टोटल डिबेंचर्स विल बी 48,000. देन क्रेडिटर्स, दोनों को साथ में मिला के क्रेडिटर्स कितने हैं, 3,36,000 प्लस 1,52,000 दैट इज 4,88,000, राइट? अब सिर्फ दो अमाउंट देखनी बाकी है, जनरल रिजर्व एंड पीएनएल.
जनरल रिजर्व यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं। जनरल रिजर्व की ओपनिंग बैलेंस दोनों को साथ में मिला के क्या हो रही है, 1,36,000 प्लस 1,20,000, दैट इज 2,56,000। तो जनरल रिजर्व की बैलेंस है 2,56,000 और यहाँ पे हमने लेके जाना है 4,16,000 प्लस 1,84,000। दोनों हम जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करना चाहते हैं राइट, पर उतनी सफिशिएंट अमाउंट नहीं है, तो जितनी है उतनी लेके जाएंगे, बाकी की हम पीएनएल में से लेके जाएंगे राइट। सो 2,50,000 विल बी यूज्ड, सो 6,00,000 रुपीज में से माइनस हो जाएंगे 2,56,000 रुपीज। $3,44,000 वी विल ट्रांसफर टू द PNL अकाउंट। कल भी मैंने सब में करवाया था कि अगर सफिशियंट अमाउंट नहीं है तो हम PNL में से लेंगे। अब PNL कितना है, 3,44,000 हम ट्रांसफर करेंगे, तो PNL अकाउंट में सिचुएशन क्या होगी, ऐसे ही हम रफ बना लेते हैं PNL अकाउंट। PNL अकाउंट की क्रेडिट बैलेंस दोनों की साथ में मिला के 64,000 है राइट, और साथ में ये दोनों जो PNL में प्लस होने वाले हैं 16,000 एंड 8,000 दैट इज बेनिफिट, वो भी हम यहाँ पे लेके आएंगे 16,000 एंड 8,000 राइट। और ये जो 3,44,000 रुपीज हैं वो हम कहाँ पे लेके जाएंगे, PNL में, सो यहाँ पे डेबिट साइड में आएगा। तो डिफरेंस कितना आता है वो देखेंगे, 3,44,000 - 64,000 - 16,000 - 18,000 8,000 टोटल आया 2,56,000 रुपीज बैलेंस। कितनी आई, 2,56,000। तो ये डेबिट बैलेंस, दैट मीन्स अगर यहाँ पे आता तो प्रॉफिट होता और यहाँ पे आ रहा है दैट मीन्स लॉस हो रहा है, तो PNL की डेबिट बैलेंस कहेंगे उसे। और हम कहाँ पे लिखेंगे, जनरली PNL दिस साइड पे लिखी जाती है अगर क्रेडिट बैलेंस होती तो, बट यहाँ पे नहीं है, किस साइड लिखेंगे हम, दिस साइड लिखेंगे PNL अकाउंट रुपीज 2,56,000 राइट। और जनरल रिजर्व तो पूरा यूज हो चुका है, अब सभी अमाउंट हमने लिख ली है, अब देख सकते हो सभी अमाउंट लिख ली है, बैलेंस टेली करेंगे टोटल आएगा 30,56,000 and 30,56,000। बट यहाँ पे एक पॉइंट रह गया है जो भी है, इन्वेस्टमेंट रिजर्व अकाउंट जो हम कहाँ पे लेके जाएंगे, अमलगामेशन एडजस्टमेंट अकाउंट 80,000 रुपीस, क्योंकि वो और 3 सालों के लिए मेंटेन करना है, तो अमलगामेशन एडजस्टमेंट अकाउंट 80,000। ये 80,000 लिखते ही आपकी बैलेंस शीट क्या हो जाएगी, टेली हो जाएगी। दिस इज द नेचर ऑफ मर्जर। इसी तरह से हम नेचर ऑफ क्या करेंगे, परचेज करेंगे। तो यहाँ पे अगेन फिर से कैलकुलेशन कर लेते हैं इन नेचर ऑफ, नेचर ऑफ परचेज में हम क्या करते हैं, या तो हम गुडविल या तो कैपिटल रिजर्व क्रिएट होगा राइट। सो लेट्स स्टार्ट, परचेज कंसिडरेशन तो हमने ऑलरेडी फाइंड करके रखा है फॉर अनलिमिटेड, दैट इज 12,96,000 फॉर द अनलिमिटेड, दैट इज 12,96,000 हियर। नेट असेट फाइंड कर लेते हैं, टोटल असेट माइनस टोटल लायबिलिटी। टोटल असेट अनलिमिटेड के टोटल असेट हैं 16,00,000 माइनस लायबिलिटीज। लायबिलिटीज में क्या क्या आएगा, डिबेंचर एंड क्रेडिटर्स। सो डिबेंचर हमने लिए हैं अनलिमिटेड के 32,000,
सो डिबेंचर आएंगे 32,000 एंड क्रेडिटर्स आएंगे 3,36,000. सो 16 लाख माइनस 32,000 माइनस 3,36,000, नेट एसेट इज 12,32,000. परचेज कंसिडरेशन इज 12,96,000. सो 64,000 रुपीज गुडविल क्रिएटेड. वॉट इज क्रिएटेड? गुडविल. दिस इज फॉर अन्नु लिमिटेड. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द बीनू लिमिटेड. बीनू लिमिटेड की परचेज कंसिडरेशन की प्राइस हमने ऑलरेडी कैलकुलेट की है, दैट इज 9,44,000. नेट असेट फाइंड कर लेते हैं. टोटल असेट माइनस टोटल लायबिलिटी. टोटल असेट ऑफ द बीनू लिमिटेड इज 12 लाख माइनस लायबिलिटी. लायबिलिटी में आएंगे डिबेंचर्स एंड क्रेडिटर्स. सो डिबेंचर ऑफ द बीनू लिमिटेड वी हैव टेकन 16,000. 16,000 क्रेडिटर्स 1,52,000. सो 12 लाख माइनस 16,000 माइनस 1,52,000, 10,32,000. दैट इज नेट असेट. परचेज कंसिडरेशन माइनस नेट असेट. यहाँ पे कैलकुलेट होगा कैपिटल रिजर्व. 88,000 का कैपिटल रिजर्व क्रिएट होगा, राइट? गुडविल एंड कैपिटल रिजर्व दोनों क्रिएट हो रहे हैं, तो कैपिटल रिजर्व ज्यादा है तो गुडविल यहां पे कैपिटल रिजर्व में सेट ऑफ हो जाएगा, और बाकी का जो भी कैपिटल रिजर्व है वो हम बैलेंस शीट में लिखेंगे. तो अगेन फटाफट से बैलेंस शीट बना लेते हैं. Liability amount, asset amount. ये बैलेंस शीट हम बना रहे हैं इन द नेचर ऑफ परचेज, बट असेट तो सभी की सारी टेकन ओवर कर ली है, राइट? तो सेम जो असेट है वो आएगी PNL के अलावा, जो भी अकाउंट जितनी भी असेट है, और ये अमलगामेशन एडजस्टमेंट अकाउंट है वो तो सेम ही आएगा. तो PNL नहीं लेते क्योंकि परचेज है, परचेज में रिजर्व्स नहीं लेते. तो ये टोटल जितनी भी असेट्स हैं इंक्लूडिंग एडजस्टमेंट अकाउंट वही सेम आएगी. अमलगामेशन एडजस्टमेंट अकाउंट 80,000 सॉरी यहाँ पे नहीं आएगा, सिर्फ किस में आएगा? इन नेचर ऑफ परचेज में आएगा. बाकी की सेम अमाउंट होगी. तो फटाफट से वही अमाउंट हम लिख देते हैं. तो असेट हमने फटाफट से लिख दी है. एडजस्टमेंट अकाउंट 80,000 भी लिख लिया है क्योंकि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट अलाउंसेस रिजर्व 4 इयर्स के लिए, सॉरी 3 इयर्स के लिए रखना है. तो यहाँ पे 80,000 वो हम रखेंगे और एडजस्टमेंट अकाउंट में 80,000 लेके जाएंगे, राइट? ये मर्जर में नहीं आएगा. बाय द मिस्टेक मैंने लास्ट में यहाँ पे ऐड कर दिया था, बट वो नहीं आएगा, सॉरी. सिर्फ परचेज में आएगा. तो यहाँ पे एडजस्टमेंट अकाउंट क्रिएट हो गया है इन्वेस्टमेंट का. अब बाकी की लायबिलिटी देख लेते हैं. सबसे पहले इक्विटी शेयर. दोनों के इक्विटी शेयर कैपिटल सेम ही होंगे क्योंकि वो दोनों सेम क्रिएट हो रहे हैं इन द नेचर ऑफ परचेज. तो इक्विटी शेयर 5,60,000, प्रेफरेंस शेयर 4 लाख. देन सिक्योरिटी प्रीमियम. सिक्योरिटी प्रीमियम भी सेम आएगा 12,80,000. देन रिवैल्यूएशन रिजर्व. रिजर्व कभी भी नहीं लेते हैं इन द नेचर ऑफ परचेज में. तो यहाँ पे रिजर्व नहीं आएंगे. जनरल रिजर्व भी नहीं आएगा, PNL भी नहीं आएगा. इन्वेस्टमेंट रिजर्व 80,000, यस इट्स ऑलरेडी वी हैव राइट डाउन. देन डिबेंचर्स एंड क्रेडिटर्स.
So debenture and creditors also remain same, 48,000 and 488,000. और लास्ट में यहाँ पे जो कैपिटल रिजर्व क्रिएट हुआ है वो, सो 88,000 कैपिटल रिजर्व ज़्यादा है, सो 88,000 माइनस 64,000 टोटल 24,000 इज कैपिटल रिजर्व, राइट। अब दोनों को क्लोज करेंगे और देखते हैं बैलेंस शीट टैली हो रही है या नहीं हो रही है। टोटल आएगा 28,80,000 माइनस 5,60,000 माइनस 4,00,000 माइनस 12,80,000 माइनस 24,000 माइनस 80,000 48 माइनस 4,48,000। यस, बैलेंस गेट टैलीड 28,80,000, राइट। थैंक यू।